PNI महकमा मौसमियात के मुताबिक जनूबी पंजाब, इस्लामाबाद, मरी, गिलगित में चंद मकामात पर तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। शमाल मशरक़ी बलोचिस्तान, बलाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और इससे मुतल्लिक़ा इलाक़ों में चंद मकामात पर तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। मंगल के रोज़ मौसम की सूरत हाल के मुतालिक महकमा मौसमियात का कहना है कि इस्लामाबाद में मुतल्लिक़ा जुज़ई अब्र आलूदा रहने, तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। खैबर पख्तूनख्वा के बिश्तर ज़िला में मौसम खुश्क रहेगा। स्वात, एबटाबाद